अस्सलाम वालेकुम संगत जी संगत मैं हाँ मुमताज़ तुसा ने पे यूट्यूब चैनल मुमताज़ चोलिस्तानी कौन चोलिस्तानी है ठीक है। तो मेहरबानी करके सब तो पहले मेरी रिक्वेस्ट कि जरा दोस्त मेरे चैनल पर नवा है और दोस्त मारे मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो बड़ी मेहरबानी लव यू थी जा। तो बाकी दोस्त आज माशाल्लाह माहौल बहुत प्यारा आई थे। मैं सोचा क्यों ना मैं अपने दोस्तों को आज कोई भी छोटा मोटा व्लॉग बना के दिखा दूँगा। वो तो अक्सर मैं व्लॉग बना रहा लेकिन आज मैं बस वेला था खड़ा तो वह शाम का मंजर है माशाल्लाह माहौल बड़ा सोहना है। और क्या नाम रहा रोए और क्या जी वीवर चेक करो अपना बकरा माशाल्लाह ए ऊँची नहीं बकरी दिन तो बकरी खाना मैं ए बकर दे परले पासे डूँ भिरा है ठीक है जो खड़ा है ना ए ते डूँ बांदर भिरा है। तो बाकी ए मेरे डूँ डाले चेक करो वीगो डाले ना वीगो चेक करो मैं अक्सर सौ वीडियो डिठा भी हो सो। तो बाकी माशाल्लाह आज दा माहौल बहुत प्यारा है। तो अब्बास साहब गाँव छड़ दें गाह का टाइम था खड़ा वो आदि ना कि सब दोखा कम है माले डंगरे वाला भावें जितना ही बंदा मुकावे लेकिन सुबह तो नवा शुरू होता ठीक है। तो हम असा कम मुका के बिल्कुल फाइनल करके मैं गया हूँ गाह कप के आया तो अगे वैसे गाह टुकया हुआ पाया। तो मैं अब्बास को आख्या भाई तू गाह सट गाह शाह हूँ असा सट गाह वाला कम थी गया फाइनल। तो उडू वैसे हूँ डीम लाउन गया 6:30 का टाइम थी चुका है। तो मैं सोचा क्यों ना अज मैं एक व्लॉग की मैं बना के अपने चैनल पर अपलोड कर देव क्योंकि अज मैं गई नहीं गया थोड़े बहुत वैसे साड़ी शादी आ गई शादी की वजह तो मैं थोड़ा मसरूफ थी गया। तो अफसोस कि मैं शादी व्लॉग नहीं बना सकिया क्योंकि अपनी शादी की मैं अपनी शादी बंधना वाल थोड़ा बिजी रह वेंदे जिंदी वजह तो मैं नहीं बना सकिया। तो बाकी ये माहौल चेक करो माशाल्लाह अज दा माहौल बहुत प्यारा तो बहुत खूबसूरत तो बहुत लाजवाब मौसम चेक करो मौसम दी धार। तो बाकी जड़ा भी दोस्त मेरे चैनल पर ना आवे थोड़ी बड़ी मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। अल्लाह ताला सलामत रखे दुआओं में।